Okay, this time. See, so today let's discuss projectile fired on inclined plane. Projectile on inclined plane. Inclined plane पे projectile डाल के देखते हैं. Right? इसके बड़े अच्छे questions बनते हैं. So, what we have seen earlier was यहाँ से एक object project करते थे हम लोग ऐसे जाते थे. नहीं? Now. Instead of this, suppose there was a inclined plane. There was inclined plane. ये projectile जो है already inclined plane पे आया हुआ. Then in that case, what will be range? Right? What is this distance? What is this distance? What is this distance? With what velocity it is? Sorry, with what velocity it hits the plane? What is the maximum height attained by the projectile perpendicular to the plane? ये सारी चीज़ें हमको निकालने. Okay? So question starts like this. So question is like this. A particle or an object is projected on an inclined plane. Right? Projected on an inclined plane with velocity of u meter per second at an angle of theta with horizontal. If angle, sir. If incline makes phi with horizontal. Then let's start. First one. This is suppose R, this distance. This is R. Fine. Maximum distance covered along incline. Chal, start kar. Fine. Maximum distance covered along incline. We call it range along incline. Right? Bahut sari cheeze nikalni hai aapko. Maximum height. Above this one. What do we say? Incline. Perpendicular to it. Right? So this is this distance you have to find. Then next is time of flight you have to find. So बहुत सारी चीजें निकालनी, एक एक करके शुरू करते हैं. तो सबसे पहले निकालेंगे maximum distance covered by the projectile along incline. ये निकालना आपका, ठीक है? ये एंगल है phi, this angle is phi, this angle is theta. ये पूरा एंगल theta. क्वेश्चन क्लियर है? हेलो. नहीं सर, क्वेश्चन रिपीट कीजिए. सी, देयर इज एन इंक्लाइंड प्लेन. यू आर स्टैंडिंग ऑन इंक्लाइंड प्लेन. इंक्लाइन मेक्स एन एंगल फाइव विद हॉरिजॉन्टल. वो इंक्लाइंड प्लेन के ऊपर आप फेंक रहे हो ऐसा, तो वो नीचे नहीं गिर रहा. दिस इज हॉरिजॉन्टल, दैट डजंट, इट दिस डजंट कम्स डाउन. यहाँ नीचे नहीं आ रहा. फिर क्या हो रहा है? ये वहीं पे लैंड कर रहा है. कहां पे? इस इंक्लाइन पे. इट लैंड्स ऑन इंक्लाइन. ठीक है? द स्टोन और द प्रोजेक्टाइल लैंड्स ऑन इंक्लाइन. वो इंक्लाइन पे गिर गया. तो कितना डिस्टेंस इंक्लाइन के अलॉन्ग कवर किया? See, हमने पहले क्वेश्चन क्या किया था? ये प्रोजेक्ट किया लेवल ग्राउंड पे, ऐसा आ गया. फिर हमने क्वेश्चन किया एक हाइट से फेंका, हाफ प्रोजेक्टाइल या ऐसा प्रोजेक्टाइल, नहीं या हॉरिजॉन्टल फेंका तो ऐसा आया. अब भी आपको क्या करना है? इंक्लाइन पे थ्रो करना है. तो ये इंक्लाइन पे यहाँ कहीं गिरेगा, नहीं तो उसके ये जो इंक्लाइन के अलोंग जो डिस्टेंस कवर किया उसने वो कितना होगा, वो सब निकालना है.
ऐसे बहुत सारी चीजें निकालनी है। तो सबसे पहली चीज, तो लेट मी चेक योर अप्रोच, हाउ विल यू डील विद दिस प्रॉब्लम। क्वेश्चन इज हाउ विल यू डील विद दिस प्रॉब्लम, इस प्रॉब्लम से आप कैसे डील करोगे। हेलो, से कैसे डील करोगे। दिस इज ऑल टुगेदर अ मोशन इन टू डायमेंशन, किस में भी आपको डाउट है। हेलो, दिस इज तो श्योर ना, दिस इज मोशन इन टू डायमेंशन कि उसमें भी डाउट है। नहीं सर, नहीं है ना। मोशन इन टू डायमेंशन डील करने के लिए एक जनरल मेथड सिखाया था हमने, व्हाट वाज दैट, resolve the motion in two mutually perpendicular directions, right? We'll call one of them as x axis, other I'll call them as y axis. Now choice of x and y axis, I told you earlier, is on you. You can choose any of them to be x axis and any of the line to be, obviously they should be perpendicular, to be y axis. So what should I choose here? Should I choose horizontal and vertical as x and y? Sir, incline or perpendicular. Kya baat hai, very good, very good. So let us choose this as x axis and this as y axis. So things will be easy for you. Again, I'm telling you, it's not necessary. Agar lekin sum aap easy banana chahte ho, if you want the sum to be easy, then this is advisable. Do this. Okay. Hello. Yes, sir. Okay. So let us name this as x-axis and this as y-axis. शुरू करते हैं एक-एक चीजें। पहला, सबसे पहले मैं हमेशा मैंने क्या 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 identify करना आपको? You should identify. U. Acceleration. पहले acceleration सुलझा लो। नहीं? So this object is in air. When this object is in air, what is net acceleration of the object? Kidhar accelerate ho raha? What is net acceleration of the object? Say. Minus G. Nahi bata par. Minus G. G downwards. इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। द ओनली फोर्स एक्टिंग ऑन द ऑब्जेक्ट इज जी, सॉरी ग्रेविटी। सो द ओनली एक्सेलरेशन, नेट एक्सेलरेशन वुड बी व्हाट, जी, राइट। वो बात और है कि इसको आप रिजॉल्व कर सकते हो अलोंग द टेंजेंट, अलोंग द नॉर्मल। सो नॉर्मल कंपोनेंट एंड टेंजेंशियल कंपोनेंट वो सब आते रहेंगे, वो हमको जरूरत नहीं है। आई एम आस्किंग व्हाट इज नेट, नेट तो नेट वैल्यू इज जी, राइट। अच्छा, इसको इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में रिजोल्व करना। This is x, this is y. So ये angle horizontal सा theta बनाना, ये incline है ना? हाँ, तो incline makes theta angle with horizontal. तो ये angle है theta, ये 90 minus theta, ये theta. This angle is theta. So इधर क्या component होगा और इधर क्या component होगा? What is component of g along x axis and along y axis? Components of G along X and Y axis. Say. Along Y, G cos theta. G cos theta but negative, minus G cos theta. Y ka positive, acceleration ka component idhar hai. So acceleration along Y axis is minus G cos theta. What is acceleration along Y, X axis? Component of net acceleration along x-axis, say g sin theta minus g sin theta. Direction fir ulta hai, right? So this is the direction, so minus g sin theta, right?
सो किस टाइप का मोशन है दोनों केस में? जीरो एक्सेलरेशन है, कांस्टेंट एक्सेलरेशन है, कांस्टेंट एक्सेलरेशन। थीटा तो एक बार प्रोजेक्ट कर दिया, स्टोरी खत्म हो गई। एक बेटा मेरी मिस्टेक हो गई, दिस इज नॉट थीटा, दिस इज फाई। थीटा तो कहीं और है, ये फाई है, इंक्लाइन के साथ कर रहा है ना, इंक्लाइन फाई पे। थीटा तो इसका एंगल है। समझा मुझे, जो आपने वो डायग्राम में ड्रॉ किया थी, एक्स एक्सिस कहाँ है? ये एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस हॉरिजॉन्टल के साथ फाई एंगल बना रहा है। यस सर। ग्रेविटी किधर लग रहा है? जी नीचे लग रहा है। इसको मुझे इस और इस डायरेक्शन में रिजोल्व करना है। ये फाई है, ये 90 माइनस फाई है, ये फाई हो गया। यस सर। इधर जिस डायरेक्शन के साथ फाई एंगल बनाएगा उधर जी कॉस फाई, ये डायरेक्शन में इधर जी साइन फाई। यस सर। राइट, ओके। सो x axis के along minus g sin phi, y के along minus g cos phi, right? Okay. Clear हुआ? नहीं समझा? हाँ sir, clear हुआ। So both the motion are in both the direction, the motion is with constant acceleration. Okay. Now what is initial velocity in the two directions? What is initial velocity in two directions? What is initial velocity along x and initial velocity along y? एकदम सोच के बोलना। x axis के साथ कितना angle बना रहा है, y के साथ कितना बना रहा है, x के साथ कितना बना रहा है, y के साथ कितना। Sorry? U cos theta along x। थोड़ा सा angle में गलती है, बाकी सब सही है। Theta मैंने horizontal के साथ लिया है, ये angle कितना होगा? U cos फाई ये एंगल है, थीटा ये पूरा एंगल है, मुझे तो ये एंगल चाहिए ना। यू इधर है, ये एंगल थीटा, ये थीटा माइनस फाई। सो यू कॉस थीटा माइनस फाई एंड यू साइन थीटा माइनस फाई। ओके। नहीं सर, नहीं समझा। ओके, सी यू का जो एंगल है किसके साथ, यू का जो एंगल है किसके साथ, ये इंक्लाइन के साथ, ये चाहिए मुझे। ये पूरा एंगल, ये पूरा एंगल थीटा, दिस इज फाई। सो दिस इज थीटा माइनस फाई। Still not clear? No sir. Yeah, मैंने angle खुद से choose किया। See, angle मैंने choose किया। Incline कितना angle बना रहा horizontal के साथ? The angle which the incline makes with horizontal is phi. ये angle को मैंने phi नाम दिया। ठीक है? Yes sir. You have projected it with an angle u, with speed velocity u. Making an angle theta with horizontal. ये पूरा एंगल थीटा है। बट मुझे किसके along resolve करना है? X axis के along? तो X axis के साथ एंगल चेक करूंगा ना मैं। So velocity is u. What angle does it makes with incline? Incline के साथ it makes an angle theta minus phi. Now is it clear? Yes, sir. Okay. अब चलो आगे बढ़ते हैं। अभी ये डिस्टेंस निकालना है। इस बार तो दोनों ही एक्सेलरेटेड मोशन है, इस बार दोनों एक्सेलरेटेड मोशन है, तो पिछले बार से थोड़ा तो कॉम्प्लिकेटेड लगेगा क्वेश्चन, बट स्टिल यू कैन डू इट। ऑब्जर्व इट्स मोशन अलोंग y axis first. अगर मैं इधर से देखूं ये एंगल से, तो ये इधर जाता है और वापस रिटर्न आता, राइट? Yes sir. So think of time of flight first. सबसे पहले आप time of flight निकाल लो। तो
ये दो चीजें आपको समझ में आ गई, इसके अलावा और हम कुछ नहीं कर सकते. क्यों? बिकॉज दोनों ही डायरेक्शन में एक्सेलरेटेड मोशन है. तो मैं इंस्टेड ऑफ डूइंग सॉरी कैलकुलेटिंग दिस रेंज आई विल बिगिन विद टाइम ऑफ फ्लाइट. तो एम इज व्हाट कैलकुलेट टाइम ऑफ फ्लाइट यूजिंग motion along by axis. तो ये पहले आप करो. तो बता दूं आप यहां से आपको फेंका u sin theta minus phi से negative acceleration था minus g cos theta. आप रुक के फिर वापस return नीचे है, ऐसे जाके वापस नीचे. जब आप नीचे टच करते हो तो आपका डिस्प्लेसमेंट अलोंग वाई इज जीरो. अब इसके आगे मैं कुछ नहीं बोलूंगा, इतना बोलना था बोल गया. जब आप वापस टच करते हो तो डिस्प्लेसमेंट अलोंग वाई इज जीरो. वैभव आ रहा है? यस सर. उत्कर्ष, सर्वेश? यस सर. सर हमने वो एक्स एंड वाई कंपोनेंट्स किस डायरेक्शन में लिए वो एक बार वापस समझा दीजिए, फिर मेरा एक क्लियर हो जाएगा. विच पार्ट? एक्सेलरेशन और ये इनिशियल वेलोसिटी? विच वन? बोथ. वो जो x and y हमने कैसे components किस direction में लिए वो? See, हमने choose क्या किया था? आपके ऊपर choice है, चाहिए तो मैं alternate method भी सिखाऊंगा आपको, but आपके ऊपर choice है. यहाँ पे you can choose this as x, this as y. I can choose this as x, this as y. इसको x ले लो, इसको y ले लो, वो ज्यादा convenient होगा. So I'm taking inclined plane as x-axis along inclined plane. This is along x-axis and this is y-axis. Okay, sir. तो उसके हिसाब से मैंने पूरा motion resolve किया. चलो अभी बताओ time of flight using motion along y-axis. से नहीं बता पा रहे हो. सी यहां जाके यहां वापस आए तो इस एक्सेस में डिस्प्लेसमेंट हो गया जीरो. एस का वैल्यू जीरो. डिस्प्लेसमेंट अलोंग वाई इज जीरो. इनिशियल वेलोसिटी अलोंग वाई इज यू साइन थीटा माइनस फाइव, राइट? डिस्प्लेसमेंट इज जीरो. टी इज व्हाट आई एम लुकिंग फॉर. एक्सेलरेशन अलोंग वाई इज माइनस जी साइन थीटा. सब दे दिया आप तो बता दो. अलोंग वाई एक्सिस एवरीथिंग इज गिवन. नाउ डिस्प्लेसमेंट अलोंग वाई इज जीरो. इनिशियल वेलोसिटी अलोंग वाई इज यू साइन थीटा फाइव. टाइम इज व्हाट यू हैव टू फाइंड. एक्सेलरेशन माइनस जी साइन थीटा. हेलो, कौन सा फॉर्मूला लगाओगे? सेकंड इक्वेशन में कांस्टेंट एक्सेलरेशन का केस है. तीन काइनेमेटिकल इक्वेशन है, हमको कुछ करना ही नहीं. एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर. एस इज इक्वल टू यू टी यू साइन थीटा माइनस फाइव इंटू टाइम ऑफ फ्लाइट जो हमको निकालना है माइनस हाफ जी साइन थीटा इंटू टी स्क्वायर. एक टी जीरो था स्टार्टिंग में, आपका डिस्प्लेसमेंट अलोंग वाई जीरो था.
दूसरा वाला टी आपको निकालना है, तो टी इज इक्वल टू टू यू साइन थीटा माइनस फाइव अपॉन जी साइन थीटा। हाँ बोलो, कॉस थीटा होगा ना, एक्सेलरेशन कॉस है माइनस जी कॉस थीटा वाई के अपॉन। सॉरी काश मैंने कॉपी ना कर सकता। टू यू साइन थीटा माइनस फाइव अपॉन जी कॉस थीटा। कन्विंस्ड? कितना सिंपल था, देखो सोच ही नहीं पा रहे आप लोग। ये रीजन क्या है मालूम है? दिस इज नॉट अबाउट ये क्या बोलते हैं प्रोजेक्टाइल और मोशन इन 2D, दिस इज अबाउट मोशन स्ट्रेट लाइन। मोशन स्ट्रेट लाइन आपने अच्छे से प्रैक्टिस नहीं किया। मोशन स्ट्रेट लाइन अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लो ना तो आपको प्रॉब्लम आती नहीं है, बिकॉज बस एक बार रिजोल्व कर दिया आपने। वंस द मोशन इज रिजोल्व्ड अलोंग एक्स अलोंग, तो ये मोशन इन स्ट्रेट लाइन है, ये मोशन इन स्ट्रेट लाइन है। टोटल तीन केसेस होते हैं प्रोजेक्टाइल में, तो ये दो ही केस आते हैं। क्लियर? यस सर। चलो अभी जरा इसको कंपेयर करेंगे हम लोग टाइम ऑफ फ्लाइट से। क्यों? बिकॉज आई वॉन्ट यू पीपल टू बाय हार्ट, इट इज अ शॉर्टकट। ठीक है, कई बार भूल भी जाएगा। अब ट्वेल्थ के एंड में आपको जेई का एग्जाम देना है, नीट देना है, तब तक याद भी नहीं रहेगा, भूल जाएगा। आई एग्री, बट अगर आप रिलेट कर लो तो शायद आपको याद रह जाए। ठीक है, तो टाइम ऑफ फ्लाइट इन जनरल कितना था फॉर लेवल प्रोजेक्टाइल, जो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल था उसके लिए कितना था टाइम ऑफ फ्लाइट? टू यू साइन अल्फा बाय जी। अल्फा क्या एंगल था? देखो टू तो टू है, यू तो यू है, अल्फा वहां कौन सा एंगल था उस फॉर्मूले में? अल्फा कौन सा एंगल था? एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, एंगल विच द इनिशियल वेलोसिटी मेक्स विद हॉरिजॉन्टल। इस बार इस प्लेन पे आप गिरा रहे हो, तो एंगल विच दिस मेक्स विद दिस प्लेन। भाई पिछले बार आप हॉरिजॉन्टल पे गिराने वाले थे तो हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल ले रहे थे, दिस टाइम यू हैव टू ड्रॉप दिस प्रोजेक्टाइल ऑन दिस इंक्लाइन प्लेन। So you have to consider the angle of the projection with this incline. So this was theta, this was phi, so this is theta minus. देखो बड़ा वैसे ही जा रहा, 2u sin theta minus phi, alpha की जगह theta minus phi. यहाँ पे g था, acceleration perpendicular to the plane on which it is made to fall, on which projectile is made to fall. So projectile is made to fall on this ground, right? So g was in this direction. अब यही आपका अगर इंक्लाइन हो जाए तो जी तो ऐसे रहेगा, मुझे ये वाला कंपोनेंट चाहिए, तो ये एंगल थीटा, ये एंगल थीटा, तो ये जी कॉस थीटा, तो जी विल बी रिप्लेस्ड बाय जी कॉस थीटा। नहीं समझा? नहीं समझा तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आई एक्सप्लेन अगेन, बट दिस इज द इजी वे टू रिमेम्बर एंड आई रिक्वेस्ट एक बार रिलेट करके रख लो। सी टू यू साइन अल्फा बाय जी जल्दी से नहीं भूलता बच्चों को,